Hello बच्चों, welcome back to new topic in time speed distance. Now today we have to do with gun sound problem. अब यहाँ पे क्या होता है बच्चों, ऑलवेज इसी चीज़ को जो है मोमेंट के थ्रू जो है दिखाया जाता है. अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है, यहाँ पे प्रॉब्लम बच्चों ये आती है आपका रेशो लगाने में कि बहुत सारे बच्चे देखते हैं कि जब भी गन साउंड की कंसेप्ट आपके सामने आता है तो ऑलवेज सोचा जाता है कि टाइम शुड बी कांस्टेंट. यहाँ पे टाइम जो है कांस्टेंट को लिया जाता है, जो कि एक बहुत बड़ी सिली मिस्टेक यहाँ पे होती है. इस केस में बच्चों ऑलवेज याद रखो, साउंड की केस में हमें ऑलवेज यही लगता है कि जो है टाइम जो है बुलेट की साउंड का सेम रहता है. दो बुलेट साउंड अगर आपके पास हैं तो दोनों का साउंड सेम रहेगा, टाइम सेम रहेगा, तो वो बात नहीं बनती है. तो यहाँ पे बच्चों रहता है डिस्टेंस कॉन्स्टेंट रहता है, राइट. यहाँ पे क्या रहेगा बच्चों, आपके पास डिस्टेंस इज कांस्टेंट. ठीक है, वी हैव ए फॉर्मूला फॉर इट ऑल्सो, लाइक इफ यू वांट टू यूज अ फॉर्मूला तो इसमें ऑलवेज स्पीड जो है पूछी जाती है. इट विल बी इक्वल टू 1188 T1 माइनस T2 डिवाइड बाई T2 और मल्टीप्लाई 60. तो बच्चों ये यहाँ से जो है स्पीड पूछी जाती है, आप इस फॉर्मूले के थ्रू भी निकाल सकते हो, बट ये काफ़ी लेंथी काम जो है चला जाता है. उस चीज़ को और सिंप्लीफाई करने के लिए रेशो मेथड देखते हैं कैसे अप्लाई होता है. देखिएगा, वी हैव गिवन टू बुलेट्स आर फायर्ड फ्रॉम ए प्लेस एट एन इंटरवल ऑफ 11 मिनट्स. ए पर्सन अप्रोचिंग टू दैट प्लेस हियर इट एट ए गैप ऑफ 10 मिनट. 10 मिनट के बाद जो है सुनता है. इफ द स्पीड ऑफ साउंड इज 330 मीटर पर सेकेंड, देन व्हाट इज द स्पीड ऑफ पर्सन. पर्सन की स्पीड जो है बतानी है. लेट्स से बच्चों देखो कंडीशन अपने पास क्या है, ये है पॉइंट ए, ये है पॉइंट बी. लेट्स से आपकी पॉइंट ए से जो है गन फायर की जाती है, पॉइंट ए से यहाँ पे आपकी जो है गन फायर की जाती हैं दो बारी. अगर आप बात करते हो, एक बारी फायर की और दूसरी बारी साउंड को यहाँ तक पहुँचने में 11 मिनट लगने चाहिए थे, बिकॉज दो बुलेट के बीच का गैप जो है 11 मिनट है. अब होता क्या है बच्चों, जैसे ही गन फायर होती है यहाँ पे कोई भी एक पर्सन है, वो पर्सन क्या करता है, गन की डायरेक्शन में भागना जो है स्टार्ट कर देता है इस वे से. लेट से वो जैसे यहाँ पे भागता रहता है और वो जस्ट यहाँ तक पहुँच पाता है और तभी उसको दूसरी गन की जो है साउंड सुनाई देती है. और वो कितनी देर तक भागता है, वो 10 मिनट तक भागता है यहाँ से. दैट मीन्स कि मैन जो है यहाँ से यहाँ तक आने में मैन को जो है यहाँ पे 10 मिनट्स का टाइम लगता है. तब तक टिल देन गन साउंड विल ट्रेवल फ्रॉम ए पॉइंट टू दिस पॉइंट. मान लेते हैं ये सी पॉइंट है, यहाँ पे 10 मिनट में जो है गन साउंड आपकी पहुँच जाती है. दिस इज गन साउंड, राइट. अब देखिएगा बच्चों, दैट मीन्स कि आप यहाँ से क्या बोल सकते हो, यू कैन से वन थिंग, द गन विल टेक 1 मिनट फ्रॉम सी पॉइंट टू बी पॉइंट, राइट. यहाँ से यहाँ तक जाने में उसको जो है सिर्फ 1 मिनट जो है लगता होगा, क्योंकि टोटल 11 मिनट यहाँ तक लगते हैं, 10 मिनट यहाँ तक. दैट मीन्स कि गन कैन ट्रेवल इन 1 मिनट फ्रॉम सी पॉइंट टू बी पॉइंट. तो अब देखो बच्चों, जो ये जो डिस्टेंस बनती है, ये जो डी डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस मैन के लिए भी कॉमन है और जो यहाँ पे गन साउंड के लिए भी कॉमन है. तो आप कह सकते हो, देखो बच्चों अपने पास क्या है, टाइम, स्पीड, और यहाँ पे अब डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस मेरे पास जो है बच्चों कांस्टेंट है, राइट. डिस्टेंस इज कांस्टेंट. तो आप कहोगे जी यहाँ पे मैं गन लिख लेता हूँ, यहाँ पे जो है आप मैन की साउंड स्पीड लिख लेते हैं. ठीक है जी. अब देखिएगा बच्चों, अगर इस कंसेप्ट को आप लोग यूज़ करते हो तो यू कैन सी इट वेरी इजली. द टाइम फॉर गन इज़ 1 मिनट बट इट इज़ 10 मिनट फॉर मैन. अगर आप रेशो लेते हो तो इट विल बिकम 10 and 1, राइट. ये चीज़ आपको दिखाई दे रही होगी. अब एक चीज़ देखते हैं बच्चों, यहाँ पे अपने पास है क्या, अपने पास यहाँ पे ये वाली जो स्पीड तो गिवन है, दैट इज़ 330 मीटर पर सेकेंड. दिस इज इक्वल टू 330 मीटर, दिस इज 0 मीटर पर सेकेंड. 1 यूनिट विल बी इक्वल टू 33 मीटर पर सेकेंड के होगी. दैट मीन्स कि एक यूनिट की वैल्यू निकालनी है, दैट इज़ 33 मीटर पर सेकेंड, जो कि मैन की जो है स्पीड आपके पास आ जाएगी. और आई थिंक स्पीड ऑफ मैन ही आपने यहाँ पे फाइंड करना था. तो ईजिली वहाँ से आपका आंसर जो है बच्चों बन जाता है. तो आपने देख लिया होगा, ईजिली आप जो है इस वे से जो है आंसर यहाँ पे फाइंड कर सकते हो. लेट्स सी, ये क्वेश्चन और इसी वे से देखने की ट्राई करते हैं हम लोग. वट वी हैव गिवन ए मेट्रो लीव्स आफ्टर एवरी 15 मिनट.
ए पर्सन इज रनिंग टुवर्ड मेट्रो देन ही कैच द मेट्रो आफ्टर 12 मिनट, 12 मिनट के बाद वो उसको कैच कर लेते हैं। दैट मीन्स कि हो क्या रहे हैं बच्चों, यहाँ पे मैन मेट्रो की तरफ जो है भाग रहा है। सेम गन प्रॉब्लम ही यहाँ पे अप्लाई होती है। दैट मीन्स कि अब आप क्या करोगे, वी हैव स्पीड, यहाँ पे आपके पास टाइम है और यहाँ पे आपके पास डिस्टेंस है, जो कि आपके पास यहाँ पे कॉमन यानी कि कांस्टेंट मैं ले लेता हूँ। ठीक है जी। ऑलवेज बच्चों अब आपके पास यहाँ पे क्या है, मेट्रो, और यहाँ पे आपके पास रहता है मैन। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऑलवेज आपका उल्टा चलेगा। अब यहाँ पे मेट्रो की जो स्पीड होगी वो इनका डिफरेंस चलती है, दिस इज डिफरेंस 3, और यहाँ पे मैन की दो पता ही है आपको, टाइम जो है 12 है, राइट। ऑलवेज जो है मेट्रो का टाइम कम होगा, 3 मिनट में मेट्रो सिर्फ इतना ही मूव कर पाएगी जितना 12 मिनट में मैन मूव कर पाया। तो ये रहेगा 1/4, दैट मीन्स की स्पीड रहेगी 4:1 में। ठीक है जी। अब देखिएगा बच्चों, यहाँ पे स्पीड ऑफ मेट्रो गिवन है, दैट मीन्स कि ये वाली चीज़ गिवन है, 4 यूनिट इज इक्वल टू 16 गिवन है, 1 यूनिट विल बी 4, और एक ही यूनिट आपने यहाँ पे बतानी थी, ये इक्वल टू 4 किलोमीटर पर आवर की मैन की स्पीड है, और ये 16 किलोमीटर पर आवर जो है आपको गिवन ही थी। तो डायरेक्टली आप लोग जो है यहाँ से आंसर बता सकते हो, कुछ करना नहीं पड़ेगा, राइट। तो सीख बस वही चीज़ है, आपने अगर शॉर्टकट यहाँ पे याद रखना है तो यहाँ पे क्या करते हैं, जो मेट्रो होगी, मेट्रो हो या साउंड ऑफ गन हो, वो ऑलवेज क्या होता है, डिफरेंस ऑफ टाइम, डिफरेंस ऑफ टाइम लेना है आपने। आप सब कुछ भूल जाओ, डायरेक्टली आपका आंसर निकल जाएगा। लेट मी डू वन मोर क्वेश्चन। टू बॉम्ब बी ब्लास्ट at an interval of 10 minutes and person running away from that place hear the two blast at an interval of 12 minutes। ठीक है। अब उल्टा चल रहा है बच्चों, उल्टा कैसे चल रहा है, मान लेते 2 ब्लास्ट होते हैं, यहाँ पे जो है मैन जो है ब्लास्ट के टाइम पे यहाँ पे है, और ब्लास्ट जो है यहाँ पे होता है। ठीक है जी। अब देखो जैसे ही ब्लास्ट होता है मैन को ब्लास्ट की साउंड सुनाई देती है, बट मैन क्या करता है, बचने के लिए अपोजिट डायरेक्शन में भागना स्टार्ट कर देता है। लेट्स से मैन जस्ट रीच ओवर देयर, वो जो है सिर्फ यहाँ तक ही पहुँच पाया, तब तक वो यहाँ पे जो है दूसरा ब्लास्ट जो है हो जाता है, और उसको दूसरा ब्लास्ट सुनाई देता है। यहाँ पे दूसरा ब्लास्ट होता है बच्चों, तब उसको दूसरा ब्लास्ट सुनाई देता है। अब यहाँ से यहाँ तक ट्रैवलिंग जो आपकी रहती है वो 10 मिनट में रहती है, और यहाँ से यहाँ तक उसको 12 मिनट में वो पहुँच पाता है। दैट मीन्स कि बच्चों यहाँ से यहाँ तक जाने में मैन को जो है 12 मिनट्स जो हैं लगते हैं, राइट। यहाँ पे तक जाने में मैन को 12 मिनट्स जो हैं लगते हैं, बट साउंड ऑफ ब्लास्ट कैन ट्रैवल इट इन 10 मिनट में, वो यहाँ तक साउंड पहुँचती है 12 में यहाँ तक, दैट मीन्स कि 2 मिनट में जो है पहुँच पाएगी। ये है ब्लास्ट साउंड, यू कैन से साउंड। तो ठीक है जी, फिर से करते हैं। वी हैव टाइम, वी हैव स्पीड एंड डिस्टेंस, जो कि आपके पास यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट है। अब देख लेते हैं बच्चों, यहाँ पे अब आपका थोड़ा सा उल्टा काम हो गया है। पहले हम यहाँ पे नीचे लोअर वैल्यू रखते थे, या सेकंड वैल्यू अब की बार हमने रखनी है। तो यहाँ पे क्या है, साउंड है आपकी ब्लास्ट की, यहाँ पे मैं लेता हूँ मैन की स्पीड। लेट्स सी कैलकुलेट करने की ट्राई करते हैं। वट वी हैव गिवन, साउंड की टाइमिंग 2 है, ये 12 है, रेशो रहा 1:6, तो स्पीड की रेशो बनेगी जस्ट अपोजिट दिस मच। ठीक है जी। लेट्स से और क्या गिवन है, साउंड की वैल्यू मुझे गिवन है, दैट मीन्स कि दिस विल बी इक्वल टू 330, और आपने मैन की स्पीड निकालनी है, तो मैन विल बी इक्वल टू 330 डिवाइड बाई आपका रहेगा 6। तो वी कैन कैलकुलेट इट, दिस इज 3 1 जा 3, 3 1 जा 3, ये 0, 3 2 जा ये 5 से आप कैंसिल आउट कर दो, दैट दिस विल कम्स आउट टू बी 55 मीटर पर सेकेंड। नाउ अब देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट वो क्या पूछता है, फाइंड द स्पीड ऑफ पर्सन, आपका निकल चुका है, डिस्टेंस कवर्ड बाय द पर्सन रनिंग अवे फ्रॉम द ब्लास्ट, दैट मीन्स कि ही जस्ट वांट दिस वन डिस्टेंस ऑल्सो, वो डिस्टेंस की वैल्यू भी हमसे चाहता है। अब देखिएगा बच्चों, ये जो डिस्टेंस कवर की गई है ये ब्लास्ट ने कवर की है इन 2 मिनट्स, राइट। तो डिस्टेंस विल बी इक्वल टू रहेगा, स्पीड ऑफ साउंड इज दिस मच मीटर पर सेकेंड एंड कवर्ड इन 2 मिनट, दिस इज मिनट, तो आप इसको 60 से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, इट विल कम्स आउट टू बी 120, दैट मीन्स 330 मल्टीप्लाई 120, दैट वुड बी इन मीटर्स। ठीक है जी।
तो आप इसको अब कवर अप कर सकते हो। इट विल कम्स आउट टू बी 39600 मीटर आपका आंसर आ जाएगा, और डिवाइड बाई 1000 इट विल कम्स आउट टू बी 39.600, जो भी आपका किलोमीटर में भी आंसर आ जाएगा। तो इस वे से आप लोग आंसर यहाँ पे दोनों डिस्टेंस भी आप लोग बता सकते हो, कवर्ड बाई मैन, एंड स्पीड ऑफ मैन भी बता सकते हो, दोनों ही चीज़ें आपकी निकल जाती हैं। तो होपफुली बच्चों आप लोगों का गन साउंड प्रॉब्लम जो है क्लियर हो चुकी होगी। वेदर यू विल गो फॉर विद फॉर्मूला और जनरल वे थ्रू रेशियो मेथड, दोनों से आंसर निकल जाता है। तो नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट लेक्चर के साथ मिलते हैं। टिल देन थैंक यू सो मच।